सही उत्तर पर टिक लगाओ। बंदर कैसा था? दुखी, शांत, नटखट। बंदर कैसा था? नटखट। चिड़िया रोज़ सुबह कहाँ जाते थे? घूमने, दाने चुगने, बंदर से मिलने। चिड़िया रोज़ सुबह कहाँ जाते थे? दाने चुगने। बारिश से बचने के लिए बंदर कहाँ छिप रहा था? पत्तों की आड़ में, छतों के नीचे, गुफा के अंदर। बारिश से बचने के लिए बंदर कहाँ छिप रहा था? पत्तों की आड़ में।